खांसी रोकने के लिए घरेलू उपाय अपनाएं, जैसे अदरक का रस शहद में मिलाकर सुबह शाम लें। तुलसी, काली मिर्च और अदरक का काढ़ा पिए या हल्दी वाला दूध रात को लें। नमक पानी से गरारा करें, भाप लें और गर्म पानी ज्यादा पिए। शहद सीधे चाटे या मुलेठी चूर्ण लें, लेकिन 10 साल से छोटे बच्चों को न दें। ये उपाय 3 से 7 दिन में राहत देते हैं। गंभीर स्थिति में डॉक्टर से सलाह लें। इसी तरह की जानकारी के लिए फॉलो करें हमारे चैनल हेल्थ टिप्स को।